अगर आप भी घर बैठे कैश ऑन डिलीवरी से शॉपिंग करना चाहते हैं तो ओब्लिवियन आपके लिए लाया है एक शानदार 2-in-1 वैक्यूम क्लीनर। अगर आप भी घर या कार की सफाई झाड़ू से नहीं स्टाइल से करना चाहते हैं तो ये हाई पावर वैक्यूम क्लीनर आपके लिए है। इतना हल्का कि बच्चे भी चला लें और इतना दमदार कि सीटों में छुपी धूल तक साफ कर दे। इसकी 6 फखनजोत R हाई सक्शन मोटर हर कोना चमका देगी। वायरलेस है तो झंझट भी नहीं, 30 मिनट तक नॉनस्टॉप चलती है और फोल्ड करके कहीं भी रख दो, पर्स में भी आ जाए। साथ में मिलते हैं 3 अटैचमेंट। सफाई का हर स्टाइल मुमकिन, अब ना झाड़ू ना कपड़ा, सिर्फ एक बटन दबाओ और सफाई का राजा बन जाओ। अभी ओब्लिवियन वेबसाइट विजिट करें और कैश ऑन डिलीवरी का फायदा उठाएं। जल्दी करें, स्टॉक सीमित है।